रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ स्लीव डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ। तो इसके लिए हमने ये शिफोन का नेवी ब्लू का कपड़ा लिया है और इसके ऊपर ये एम्ब्रॉयडरी हुई है गोल्डन कलर की। तो हम जो डिज़ाइन बनाएंगे वो गोल्डन कलर की बनाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे स्लीव्स की जो मोहरी है उस पर हम फोल्डिंग लगाएंगे मैचिंग कपड़े वाली, इस तरह से जिस तरह हम आम फोल्डिंग लगाते हैं। हमने स्लीव्स की फोल्डिंग कर दी है। अब हम सेंटर से बड़ा वाला फूल लगाएंगे। तो इस तरह से फूल बनाएंगे। हमने दो पट्टियाँ बराबर में कटिंग की है, दो दो इंच की वेद में, और लंबाई में हमने 21 इंच की पट्टियाँ ली है दो। अब हम सेंटर से सिलाई करेंगे। अब हम इधर से ऊपर वाली नेवी ब्लू का जो कपड़ा है इस तरह से फोल्ड करेंगे और गोल्डन कपड़ा नीचे इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब हम इधर से सिलाई लगाएंगे। अब हम एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर देंगे। अब हम इस तरह से फोल्ड करके थोड़ा सा कपड़ा अब हम सुई की मदद से फूल बनाएंगे। हमने फूल बना दिया है। अब हम इसको सेंटर से डेकोरेट करेंगे इस तरह से। पहले सेंटर में हम बड़ा वाला पर्ल लगाएंगे। इस तरह से हमने फूल बना दिया है और इसी तरह हम एक छोटी साइज वाला भी फूल बनाएंगे। हमने फूल बना दिए हैं। अब हम ये कड़ा बनाएंगे जहाँ पे हम डोरी पाइपिंग बनाते हैं। तो इस तरह हम 14 इंच की लेंथ लेंगे पट्टी की। अब हम डोरी पाइपिंग बनाएंगे। हमने डोरी पाइपिंग बना ली है। जिस तरह हम रिंग बनाते हैं उसकी साइज का इस तरह से रिंग का शेप देंगे डोरी पाइपिंग को। हमने रिंग बना दी है। अब हम इसके ऊपर इस तरह से छोटा वाला फूल हमने जो बनाया है वो अटैच करेंगे। हम एक रिंग बनाएंगे।
हमने इस तरह से रिंग बना दी है। अब हम डोरी पाइपिंग की मेज़र करेंगे, अपने हैंड के हिसाब से मेज़र करेंगे। इस तरह से हमारी हैंड की मेज़र है 7 इंच आती है, तो हम इसी पे निशान लगाएंगे और हम सेंटर से स्लीव के नीचे इस तरह से रख के सिलाई करेंगे। हमने डोरी पाइपिंग को अटैच कर दिया है। अब हम सेंटर से उस स्लीव के ऊपर इस तरह से फूल रख के अटैच करेंगे और हम फिटिंग की सिलाई करेंगे। ये हमारी फाइनल लुक है, हमने स्लीव्स बना दी है। आई होप आपको आज की वीडियो हमारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। खुदा हाफिज़। Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.